तो गाइस इस समय अब जो दिन है हमारा निकला है और अब हम अपने जो लैपटॉप पे उस पर बैठ के करने वाले हैं टाइपिंग। तो आपको पता होगा आपने दिल्ली पुलिस का जो एग्ज़ाम दिया था, उसी के लिए अब हम टाइपिंग वगैरह करेंगे। ठीक है, तो इस समय चलिए आज अपनी जो ड्यूटी है करते हैं अपने आज के काम को। तो थोड़ा चाय हो जाए। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? चलो करते हैं, आपको दिखाएंगे। टाइपिंग हम अपनी इस पुस्तक में से करते हैं। ठीक है, सकते हैं ये औरंगजेब का काल, इसकी आज टाइपिंग करने वाले हैं। ये हमारा पीसी है और हम MS वर्ड में टाइपिंग करते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज औरंगजेब के इस पूरे चैप्टर को आज ख़त्म कर देंगे। ठीक है, इतना बड़ा है। ठीक है, तो इसकी टाइपिंग करते हैं फिर आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने जो अपनी टाइपिंग है वो कंप्लीट कर ली है इस समय, और लाइट हमारी जो है वो चली गई है क्योंकि आपको पता है गांव में ऐसा ही होता है। ठीक है, तो हमने ये 2 पेज की जो टाइपिंग अपनी आज का जो काम है अपना कंप्लीट कर लिया है, और आगे देखते हैं। समय अंधेरा हो चुका है, आप देख सकते हैं मेरी चाय थोड़ी सी बच रही है। यहाँ पर आपको लाइट जलाते हैं थोड़ा, देख सकते हैं थोड़ी सी चाय बच रही है। इसको पीने के बाद अब हम निकलते हैं, इसको बंद कर दें। ठीक है।